अब तो लग रहा है कि अंडे खाना भी बंद करना पड़ेगा। मैं अभी अंडे से ही निकला हूँ। क्या फिगर है, फिगर तो फिगर, डांस भी इतना अच्छा कि देखकर खड़ा हो गया। क्या लगा था खुशियों के टावर की बात कर रहा हूँ। ये किस तरह का केला है? ये किस कदर तुन के दे। आराम से बोलो, ये केला तुम्हारे अकेले में जाने के बाद काम आने वाला है, और इसे खाना मत बिल्कुल भी।